अल्लाह ताला तो बार बार फरमाते हैं कि तुम्हें मैं लाजिमन आजमाऊंगा। ज़िंदगी हमेशा तुम्हारे मिजाज के मुताबिक नहीं चलेगी। हमें सब्र के बारे में नहीं सिखाएगा कि सब्र होता क्या है। और जब आप कुरान मजीद उठा के जब आप पढ़ते हैं, आपको बार बार अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सब्र का दामन ना छोड़ना, सब्र का दामन ना छोड़ना। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह। तुम्हारी ज़िंदगी में जो डिफ़िकल्टीज़ आएंगी, जो तुम्हें वेपन इस्तेमाल करना है, उस वक्त क्या करना है, तुमने नमाज का दामन नहीं छोड़ना और तुमने सब्र का दामन नहीं छोड़ना। आई मीन दिस इज द वेपन you have to use when you are in a difficult situation.